नमस्कार दोस्तों, मैं आपका नरेंद्र सैनी फ्रॉम आरोग्य अमृत। आज हम बात करेंगे दोस्तों, जिसे खांसी या कफ या आपको ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम हो रही है या दमा अस्थमा की परेशानी है, तो आप ले सकते हैं बैद्यनाथ का श्वास कुठार रस। ठीक है दोस्तों, ये आप ले सकते हैं। ये देसी दवाई है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। बाकी आप कोई भी दवाई लें चिकित्सक के निर्देश अनुसार लें। ठीक है दोस्तों, बाकी आप ये 1 से 2 गोली सुबह शाम दोनों टाइम ले सकते हैं, गुनगुने पानी के साथ या शहद के साथ ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आपको कोई दिक्कत है तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के भेज सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मुझे लाइक और सब्सक्राइब करें दोस्तों। बाकी इसमें कुछ परहेज भी हैं, आप ठंडी चीज़ें ना खाएं। ठीक है दोस्तों, और बाकी ठंडा पानी कम पिएं। ठीक है, धन्यवाद।